सर्दी ज़ुकाम से जुड़ी एक दवा है जो सूखी खांसी को दूर करती है। इसके अलावा बलगमी खांसी को भी दूर करती है। बलगम की वजह से सीने में जकड़न को भी ख़त्म करती है। उसके अलावा खिंचाव को भी काफ़ी राहत पहुंचाती है। ये फेफड़ों के फंक्शन को भी ठीक करती है और उन्हें मजबूत बनाती है। नज़ला को ठीक करती है और नाक से पानी आ रहा हो या छींक आने को भी ठीक करती है। ये बच्चों के लिए भी बहुत ही असरदार दवा है। बच्चों के खांसी, खिंचाव, छींक आने को भी ठीक करती है। इसके इस्तेमाल की बात करें तो आप 1 से 2 चम्मच सुबह शाम आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, या ज़रूरत पड़ने पर आप इसे दोपहर में भी ले सकते हैं।